Hind, dear students. In the last class, we have seen verbs. Verb and its types. I hope you remember. We have seen the words are of two types, transitive and intransitive. Also, they are of two more types, dynamic and stative. Also, we have seen the third type of verb, that was helping verb or auxiliary verb. Today's video, we'll just see all about the helping verb. Now, what are helping verb? Where do we find it? How do we use it? Let's see. Helping verbs are also known as auxiliary verbs. Auxiliary verb is a verb that helps or changes another verb. Means it comes with the main verb to just help it to occur in the sentence. For example, if we have to write Ram writing, then we can write Ram is writing. So is will help, this verb is, is will help writing. So now list of auxiliary verbs. You know, be, जो is, am, are होता है सब form of be होता है. क्या हमने देखा auxiliary verb main verb की help करता है sentence में आने के लिए. अब be क्या है? Be है जो is, am, are हमारा दिख रहा है, was, were, being, been, ये सब be का form है अलग अलग. Next, can, could, do. Do का भी तीन form है, do, does, doing. Have के भी forms हैं, has, have, had, having. और भी कई सारी मॉडल ऑक्सिलरीज वर्ब हैं, मे, माइट, मस्ट, शैल, शुड, विल, वुड. अभी जो ऑक्सिलरी वर्ब्स हैं ये खुद में भी दो टाइप के होते हैं. पहला होता है प्राइमरी ऑक्सिलरी, दूसरा मॉडल ऑक्सिलरी. तो पहले हम लोग प्राइमरी ऑक्सिलरीज देखेंगे, फिर मॉडल ऑक्सिलरीज पे जाएंगे. एग्जाम्पल, ही हैज़ डन द वर्क. यहाँ पे हैज़ जो है वो हैज़ क्या है? हैज़ हेल्पिंग वर्ब है. फिर He will be there in a minute. तो will क्या है? Again helping verb है. Would you help me with this notebook? तो would क्या है? फिर से हमारा क्या हो जाता है? Helping verb. Can you open the door? तो open the door में क्या help कर रहा है? Can. तो can क्या है हमारा? Auxiliary verb. Did you visit New York last holiday? Did you visit New York? तो did क्या है? Again auxiliary verb. Do you like chocolates? Do is what? Auxiliary verb. They must get there on time. तो must क्या है? Auxiliary verb. कौन से type का auxiliary है? आगे चल के देखते हैं. Auxiliary verbs की definition. Auxiliary verbs are also known as helping verbs, as we have seen. They are used together with the main verb. किसके साथ use किए जाते हैं? Main verb के साथ. They are used together with main verb. किसके साथ use किए जाते हैं? ये लोग main verb के साथ use किए जाते हैं. To show what? Verb का tense present में है, is past में है, was. Verb का form singular है, plural है, negative है, question है, क्या है, ये सब शो करने में कौन हेल्प करता है? ऑक्सिलरी वर्ब्स. अब वर्ब जो हैं वो टाइप्स देख लीजिए. ये प्राइमरी ऑक्सिलरीज हैं. कौन कौन से? सबसे पहला बी के जो फॉर्म है. वैसे मेन ऑक्सिलरीज तीन ही होते हैं, टू बी का जो फॉर्म होता है, टू हैव का जो फॉर्म होता है, और टू डू का जो फॉर्म होता है. तो सबसे पहले बी का फॉर्म. बी के क्या क्या हैं? एम है, आई एम, इज, are, was, were, been, will be. अब आते हैं टू हैव के फॉर्म. हैव के फॉर्म है has, have, had, having, will have. टू do के फॉर्म does, do, did और will do. ये सारे फॉर्म हैं do के. और ये सारी जो हैं auxiliaries वो primary auxiliaries. अब आप लोग सोच रहे होंगे कहाँ use करते हैं, कैसे use करते हैं, कौन सा किसके साथ use करना, और इसमें बहुत सारी गड़बड़ी होती है. There what? The problem lies there. Where? In using it. And when it comes in sentence, you people do lot of chaos you create. So that is why we will study each and every auxiliary verb. Each and every. अब प्राइमरी ऑक्सिलरी के बाद देखते हैं मॉडल ऑक्सिलरीज. मॉडल ऑक्सिलरीज आर कैन, कुड, मस्ट, मे, माइट और टू, शैल, शुड, विल, वुड. ये कौन सी काइंड है? ये जो मेन वर्ब के साथ आती हैं सिर्फ हेल्प नहीं करती हैं, सिर्फ उनका टेंस नहीं दिखाती हैं, ये इंडिकेट करते हैं पॉसिबिलिटी, पोटेंशियल है तो वो, एबिलिटी, परमिशन, एक्सपेक्टेशन या फिर ऑब्लिगेशन. ऑब्लिगेशन मतलब रिस्पॉन्सिबिलिटी.
एग्जाम्पल आई मे वॉन्ट टू टॉक टू यू अगेन, ये हो सकता है, पॉसिबिलिटी हो सकती है कि मेरा बाद में फिर कभी बात करने का मन करे. दे मस्ट प्ले देयर बेस्ट गेम टू विन. और ये क्या है, ये दिखा रहा है कि क्या दिखा रहा है, दे रहा है कि मतलब बता रहा है कि ज़बरदस्ती है या ऑर्डर दे रहा है कि दे मस्ट, उनको ज़रूर से ज़रूर बेस्ट गेम खेलना है जीतने के लिए. शी शुड कॉल हिम, उनको कॉल करना चाहिए. I will go there, ये पक्का सर्टेनिटी दिखा रहा है कि हाँ I will go there. अब सबसे पहला प्राइमरी ऑक्सिलरी बी का फॉर्म पहला इज, जो इज है हमारा वो है क्या, एक्चुअली वर्ब है, ऑक्सिलरी वर्ब है. यूज किसके साथ होता है, आई इज यूज होता है कभी, यू इज यूज होता है, नो किसके साथ यूज़ होता है, ही इज, शी इज और इट इज. तो थर्ड पर्सन सिंगुलर के साथ क्या यूज़ होता है, क्या यूज़ होता है हमारा, इस. अभी अगर आपको डाउट है फर्स्ट पर्सन सेकेंड पर्सन थर्ड पर्सन प्रोनाउंस में, तो एक बारी उस पर भी चल लेते हैं. प्रोनाउंस याद है, प्रोनाउंस, प्रोनाउंस के कई सारे टाइप होते हैं. जो पहला टाइप हमें पढ़ाया जाता है वो पर्सनल प्रोनाउन, जो पर्सन को इंडिकेट करता है. अब पर्सनल प्रोनाउन ही जो है वो थ्री टाइप्स के होते हैं, फर्स्ट पर्सन सेकेंड पर्सन थर्ड पर्सन. जो फर्स्ट पर्सन होता है वो होता है आई, माई, मी, We, आर, us, ours, myself, ourselves, myself, ourselves. इतना सब फर्स्ट पर्सन में आ जाता है. सेकेंड पर्सन कौन है, फर्स्ट पर्सन में है क्योंकि मैं बोल रहा हूँ, सेकेंड पर्सन जो सामने वाला सुन रहा है, यू, तो सेकेंड पर्सन है यू, योर, योर्स, योरसेल्फ, योरसेल्फ्स. थर्ड पर्सन कौन है, थर्ड पर्सन जो बाकी लोग सुन रहे हैं, ही, शी, इट, दे, हिम, हिज, हर्स, them, their, theirs. तो ये सारे क्या है, थर्ड पर्सन है. तो जो इज है वो थर्ड पर्सन सिंगुलर यानी ही इज, शी इज और इट इज के साथ यूज होता है. अब आते हैं एम, एम किसके साथ यूज होता है, आई एम, हाँ, यू एम, नो, ही एम, नो. सो फर्स्ट पर्सन जो है वो क्या अपने साथ लेता है, एम लेता है, फर्स्ट पर्सन लेता है एम, आई एम, और कहीं भी एम का यूज़ नहीं करिएगा. नेक्स्ट आर, अब ये जो आर है ये सबसे पहले सेकेंड पर्सन के लिए यूज़ होता है. सेकेंड पर्सन कौन है, यू, तो यू आर राइटिंग, यू आर वॉकिंग, आर यू गोइंग, सो यू के साथ यूज़ होता है. दूसरा थर्ड पर्सन प्लूरल, थर्ड पर्सन में प्लूरल कौन है, दे, चाहे ही हो उसका भी प्लूरल दे है, शी का भी प्लूरल दे और इट का भी प्लूरल दे, तो दे के साथ क्या यूज़ होता है, आर यूज़ होता है. ये हो गया हमारा आर. अब हम आते हैं वॉस पर, वॉस कहाँ यूज़ होता है, सिंगुलर फर्स्ट पर्सन, आई वॉज राइटिंग, ही वॉज वॉकिंग, यू के साथ वॉज नहीं यूज़ होता है, तो सेकेंड पर्सन के साथ नहीं यूज़ होता है. थर्ड पर्सन में देख लीजिए, He was, she was, it was, but they was नहीं होता, they were होता है. तो third person singular, मतलब singular first person और singular third person के साथ use होता है. Was, were जो है you were writing, ये past के लिए है was और were, अभी तक present के लिए था सारा, was और were past के लिए है. तो past में जो second person होता है you were, यू, और थर्ड पर्सन प्लूरल दे वेर राइटिंग, दे वेर वॉकिंग, इन सब के लिए भी क्या है, वेर यूज होता है. अब हमारा आता है डू डिड डस, डू डिड डस जो है ये है, पहले देखिए आई, यू और वी और दे के साथ डू यूज होता है, ही, शी, इट के साथ डस यूज होता है. ये प्रेजेंट टेंस की बात है. आई डू, यू डू, वी डू, दे डू, ये चारों डू के साथ आते हैं प्रेजेंट टेंस में. और प्रेजेंट टेंस में ही, शी और इट के साथ क्या आता है, डज, ही डज, शी डज एंड इट डज. इन सब का जो पास्ट है वो क्या है, डिड है. और पास्ट पार्टिसिपल जो मतलब करके ख़त्म हो चुका है, कंटिन्यूएशन में दे हैव डन देयर वर्क, तो सब के साथ डन लगता है. आई हैव डन, यू हैव डन, वी हैव डन, दे हैव डन, सो सबके साथ डन लगता है. अब एग्जाम्पल देख लेते हैं. आई डू एक्सरसाइजेस, ही डज एक्सरसाइजेस. आई डिड माई होमवर्क, ही डिड हिज होमवर्क पास्ट. आई हैव डन मैनी थिंग, ही हैज़ डन मैनी थिंग्स.
डन, एग्जाम्पल भी हो गया हमारा डू डज डिड डन सबका। अब क्वेश्चंस, क्वेश्चंस कैसे, डू प्लस सब्जेक्ट प्लस वर्ब। डू यू लाइक इट, डू यू वॉन्ट टू गो, डज ही लाइक इट, डज ही वॉन्ट टू गो। फिर पास्ट में कैसे क्वेश्चन बनाएंगे, डिड के साथ, डिड के साथ सारा और फिर वर्ब जो भी सब्जेक्ट है। डिड यू गो, डिड वी राइट, डिड ही वॉन्ट। So, do you speak in English? Did you speak English? Does he speak English? And did he speak English? Example के साथ सब कुछ आपकी स्क्रीन पे है। Do, did, does सबसे ज़्यादा confusing था, तो इसलिए सारा do, did, does का है। Do, did, does एक बार फिर से देख लीजिए। याद रखना ये है कि first person pronoun के साथ, second person pronoun के साथ, और फर्स्ट पर्सन प्लूरल और थर्ड पर्सन प्लूरल के साथ, यानी कि आई यू, बेसिकली थर्ड पर्सन सिंगुलर छोड़कर सबके साथ डू लगेगा प्रेजेंट में। थर्ड पर्सन सिंगुलर, थर्ड पर्सन सिंगुलर में क्या आता है, ही शी इट, तो ही शी इट को छोड़ के बाकी सबके साथ डू आएगा, और ही शी इट के साथ क्या आएगा, डज आएगा। ये हो गया आपका प्रेजेंट का बात, और इतना ही याद रखना है। पास्ट में सबके साथ डिड आता है, सबके साथ डिड आता है, तो ही शी इट के साथ डज आएगा, ही डज, शी डज, इट डज, बाकी आई यू वी दे सबके साथ डू आएगा। ये प्रेजेंट टेंस की बात है हमारी, पास्ट टेंस में सबके साथ डिड आएगा। इतना ही याद रखना है आपको, और इतना ही काफ़ी है, बहुत ज़रूरी भी है और काफ़ी भी है। तो फिर से देख लेते हैं, डू किसके साथ आता है, बाकी सबके साथ, किसके अलावा, थर्ड पर्सन सिंगुलर प्रोनाउंस के साथ, के अलावा, ही शी इट के अलावा सबके साथ क्या आ जाता है, डू आ जाता है, ही शी इट के साथ डज आता है। तो ये हो गए हमारे सारे प्राइमरी ऑक्सिलरी वर्ब, इज, एम, आर, वॉज, वर्ब, डू, डिड, डज। अब हम लोग आते हैं मॉडल ऑक्सिलरीज पे। मॉडल ऑक्सिलरी जैसे पहले ही देखा हमने, परमिशन, ऑब्लिगेशंस, रिक्वेस्ट, ये सब बताते हैं। पॉसिबिलिटी जैसे कैन, मे, मस्ट, शैल, डेयर, यूज टू, कुड, माइट, ऑट टू, शुड, वुड, नीड। अब हम लोग देख रहे हैं कैन और कुड। कैन जैसा आपको पता है पॉसिबिलिटी दिखाता है, कैन सबसे पहले तो एबिलिटी दिखाता है, पावर या एबिलिटी। शी कैन डांस वेरी वेल, पॉसिबिलिटी दिखाता है, पॉसिबिलिटी कैसे, इट कैन हैपन टू एनी वन, दैट कांट बी मैरी, पॉसिबिलिटी है, शी इज़ इन हॉस्पिटल, देयर समवन आउटसाइड, हु कैन इट बी, पॉसिबिलिटी है, प्रोबेबिलिटी है, कोई होगा। फिर परमिशन, यू कैन गो नाउ, परमिशन ग्रांटेड, कैन आई यूज़ योर बुक प्लीज़, ये थोड़ा सा इनफॉर्मल होता है। कैन की जगह जब हम मे यूज़ करते हैं तो वो ज़्यादा फॉर्मल माना जाता है, फॉर एग्ज़ाम्पल मे आई कम इन, कैन आई कम इन इनफॉर्मल होता है, पोलाइट भी नहीं माना जाता है, वहीं पर मे अगर आप यूज़ कर लीजिए तो उसको पोलाइट माना जाता है। रिक्वेस्ट, कैन यू प्लीज़ मेक अ कॉफ़ी, रिक्वेस्ट के लिए भी, ऑफर के लिए, कैन आई हेल्प यू, फॉर ऑफरिंग अ हेल्प। कैन नॉट, नॉट अलाउड, यू कैन नॉट स्मोक हियर, यू कैन नॉट ड्रिंक वाटर, यू कैन नॉट टॉक व्हाइल स्टडीइंग, यू कैन नॉट स्किप योर ऑनलाइन क्लासेस, सो इट्स नॉट अलाउड। अब आते हैं कुड पे। पहला चीज़ है एबिलिटी, ये भी दिखाता है, पर यहाँ पर ये पास्ट के साथ डील करेगा, वो प्रेजेंट के साथ था, ये पास्ट के साथ। ही कुड प्ले फुटबॉल व्हेन ही वाज अ किड, तो कब वो खेल सकता था, जब वो एक बच्चा था तब वो खेल सकता था। पॉसिबिलिटी, डोंट वरी, दे कुड हैव जस्ट फॉरगॉटन टू फोन, डोंट वरी, अ लॉट ऑफ क्राइम कुड बी प्रिवेंटेड, ये सब पॉसिबिलिटी है पर पास्ट के साथ। परमिशन, परमिशन जैसे कुड आई यूज़ योर फोन, कुड आई बोरो योर बाइसिकल, कुड आई टेक योर बुक प्लीज़, तो ये सब प्लीज़ लगा देने कुड के साथ क्या हो जाता है, बहुत पोलाइटली आप परमिशन मांग सकते हैं, मे से भी ज़्यादा पोलाइट कभी कभी लगता है कुड, क्योंकि ये जनरली यूज़ नहीं किया जाता। रिक्वेस्ट, कुड यू लेंड मी दिस बुक प्लीज़, Could you tell me the time? या would भी यहाँ पर लगाया जा सकता है, would you tell me the time? Will की जगह would। Suggestion के लिए, I could help you with English, ये suggestion है that I can help you, तो इसे could अगर आप use करेंगे तो वो थोड़ा polite हो जाता है। Conditional of can, if you called me, I could find some suggestion,
अगर तुमने कॉल किया होता तो तुम्हारे लिए मैंने कुछ सजेशन खोज के रखा होता. सो ये हो गया आपका कैन और कुड. रिमेंबर हाउ टू यूज़ इट. कैन जो है वो मोस्ट प्रोबेबली प्रेजेंट दिखाता है सिचुएशन, और कुड जो है पास दिखाता है. कैन के कंपैरिजन में कुड ज़्यादा पोलाइट है, ज़्यादा पोलाइट माना जाता है, ज़्यादा फॉर्मल माना जाता है, थोड़ा ज़्यादा बेटर वे. नेक्स्ट आता है हमारा मे माइट. मे जो है वो परमिशन दिखाता है. फॉर एग्जाम्पल यू मे गो नाउ, मे आई कम इन, चाहे परमिशन मांगना हो या परमिशन देना हो. पॉसिबिलिटी दिखाता है. कैसे, हिज स्टेटमेंट मे बी ट्रू. विश दिखाता है. मे यू लिव लॉन्ग. फ्यूचर दिखाता है. वी ईट देन वी मे लिव. एक पर्पस दिखा रहा है, एक पर्पस सर्व कर रहा है. माइट, माइट सबसे पहले तो ये पास्ट है मे का, जैसे कैन का कुड था. ही सेड दैट आई माइट गो. दूसरा ये पॉसिबिलिटी दिखाता है, फ्यूचर पॉसिबिलिटी. ही माइट पास दिस ईयर, फ्यूचर में ही माइट पास. ठीक है, फिर परमिशन दिखाता है. परमिशन जैसे माइट आई हैव योर पेन, यू माइट डू मी अ फेवर. माइट जो है वो बहुत ज़्यादा हेजिटेशन दिखाता है. जैसे हमने कहा कि कैन जो है वो इनफॉर्मल अनऑफिशियल लगता है, पोलाइट नहीं लगता है, वहीं कुड पोलाइट लगता है. मे हम लोग जनरली यूज़ करते हैं, वो भी पोलाइट लगता है, पर अब जब आप माइट यूज़ कर लेंगे परमिशन के लिए तो वो क्या हो जाएगा, बहुत ज़्यादा दिखाएगा कि आप हिचकिचा रहे हैं, हेजिटेशन दिखाएगा. ये रहे आपके एग्जाम्पल्स कैन के. शी कैन सॉल्व द प्रॉब्लम. ही कैन विजिट द म्यूजियम. कैन यू गो टू द शॉपिंग मॉल. Could I use your bicycle, please? He could not ride the horse. I could not attend the party. May. We may reach Delhi on Sunday. I may leave to Hyderabad today. You may go to the beach to spend holiday. Might. They might get a chance. We might have helped you. The situation might be getting worse. अब आते हैं must या और ought to पर. ought to जो है वो बराबर होता है should के, इतना आप समझ लीजिए. ठीक है, अब ये दिखाता क्या है, ये थोड़ा सा moral duty दिखाता है, possibility. पहले हम लोग देखते हैं must. must जो है वो denote करता है necessity या फिर obligation. you must be back by evening. the students must bring their book daily. ज़रूरी है लाना, तो ये necessity दिखाता है, obligation responsibility दिखाता है कि must करना है. अब फिक्स्ड डिटर्मिनेशन भी उसके साथ साथ. फिक्स्ड डिटर्मिनेशन मतलब कोई जो फिक्स, अगर हमने ये ठान लिया है कि हमें ये करना ही है, तो मस्ट जो है वो हम लोग यूज़ करते हैं. ड्यूटी, अ जज मस्ट बी अपराइट. जज जो है उसको हमेशा सही होना चाहिए, सही के साथ करे. सर्टेनिटी और बिलीफ. वी मस्ट ऑल डाई वन डे. सर्टेनिटी है. ठीक है, अब मस्ट जो है वो अफर्मेटिव सेंटेंसेस के साथ यूज़ होता है, जैसे येस शी मस्ट. डू यू थिंक शील कम? येस शी हैज़ टू कम. शी मस्ट कम. नाउ मस्ट कभी कभी हैज़ टू और हैव टू के साथ भी रिप्लेस हो जाता है. अगर हम कहते ही हैज़ टू गो नाउ, तो हम ये भी कह सकते ही मस्ट गो नाउ. ठीक है, अब आते हैं नेक्स्ट हमारे ऑट टू पे. क्या राइट है, क्या करेक्ट है, क्या ड्यूटी है हमारी, वो रिप्रेजेंट करता है. ये शुड की जगह आता है और ज़्यादा बेटर इफेक्ट लाता है पर्सन पे. फॉर एग्जांपल यू ऑट टू रिस्पेक्ट योर एल्डर. की मॉरल ड्यूटी है आपकी, यू शुड रिस्पेक्ट योर एल्डर्स. तो ऑट टू बोलकर उसको ज़्यादा बेटर वे में आप प्रेजेंट कर सकते हैं. पॉसिबिलिटी, मोहन ऑट टू विन द रेस. मोहन शुड विन द रेस, पॉसिबिलिटी है. Desirability, there ought to be some more buses. Desired है, होना चाहिए. ठीक है, अब ये हो गया आपका ought to और must. Examples देख लीजिए. Either Peter or I must leave. She ought to be generous. You ought to help the poor. देखिए कैसे obligation और duty दिखा रहा है. अब आते हैं हम shall और should पर. Shall जो हमारा है, सबसे पहले ये first person के साथ use होता है. कैसे, आई शैल फिनिश माई वर्क. दूसरा ये डिज़ायर एक्सप्रेस करता है. यू शैल बी पनिश्ड, या फिर थ्रेट, या फिर प्रॉमिस, या डिटर्मिनेशन. ठीक है, जब फर्स्ट पर्सन के साथ यूज़ होता है तो सिर्फ आइडिया या इंटेंशन देता है. जैसे आई शैल फिनिश माई वर्क क्विकली, अभी तो ये आइडिया बता रहा है कि हाँ फिनिश कर लेना चाहिए.
ठीक है, जब सेकेंड पर्सन के साथ आता है शैल सेकेंड और थर्ड पर्सन के साथ, तो डिज़ायर एक्सप्रेस करता है, जैसे यू शैल बी पनिश्ड, थ्रेट दे रहा है, ही शैल नॉट लिव इन माई हाउस एनी लॉन्गर, डिटर्मिनेशन नहीं रखेंगे. तो इंटेंशन पे डिपेंड करता है कि आप कैसे यूज़ करेंगे. देखिए प्राइमरी ऑक्सिलरीज जो हैं वो फिक्स्ड हैं कि किस पर्सन प्रोनाउन के साथ यूज़ होंगे, लेकिन ये जो मॉडल ऑक्सिलरीज हैं ये फिक्स नहीं होता, ये अपना फॉर्म चेंज करते हैं सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग और उनके यूसेज के अकॉर्डिंग. तो हमने देखा कि शैल जो है फर्स्ट पर्सन के साथ कब यूज़ होता है, जब सिर्फ कमांड या इंटेंशन बताता है, इंटेंशन है मेरा कि आई शैल फिनिश माई वर्क, लेकिन जब कमांड डर दे रहा, प्रॉमिस कर रहा है, थ्रेट दे रहा है, डिटर्मिनेशन बता रहा है, तो क्या होता है वो फिर, तब फिर वो सेकेंड और थर्ड पर्सन के साथ आता है. ठीक है, तो बेसिकली शैल जो है वो ऑफर, सजेशन, थ्रेट, इन सब के लिए यूज़ होता है. इंट्रोगेटिव्स में भी यूज़ होता है, शैल आई हैव हिज रिप्लाई सून, शैल वी रीच देयर इन टाइम, बस पूछने के लिए. अब हम आ जाते हैं शुड पे. शुड सबसे पहले तो पास्ट है शैल का, दूसरा एडवाइस देता है, यू शुड गिव अप समथिंग, मॉरल ड्यूटी, यू शुड डू योर ड्यूटी, वी शुड ओबे द लॉज, प्रोबेबिलिटी दिखाता है. प्रोबेबिलिटी कैसे दिखाता है, वी शुड अराइव बिफोर डार्क, द रोड्स शुड बी लेस क्राउडेड टूडे, हो सकता है. एक सपोज करने वाली चीज़ भी शुड से हम लोग डिनोट कर सकते हैं, आई शुड गो इफ़ आई वर यू, अगर तुम्हारी जगह मैं होता तो मैं चले जाता. दीज आर द एग्जाम्पल, आई शैल गो टू बीच टुमारो, वी शैल वर्क 6 days अ वीक, फिर शुड का यू शुड अटेंड द क्लास रेगुलरली, जॉनी शुड अबाइड बाय हिज प्रॉमिस. अब विल और वुड, विल जो है विलिंगनेस दिखाता है, जैसे कि वर्ब, जैसे He will finish his work. I will return your money. ठीक है, आई विल अपियर इन द IAS examination next year. Would क्या दिखाता है, request, invitation या फिर कोई general arrangement. सबसे पहले जो would है वो तो past है will का. I told him that I would come. फिर ये request दिखाता है कैसे, Would you please close the window? Would you tell me the time? फिर invitation, arrangement, conclusion किसी चीज़ का. He would pass if he worked hard. He would buy a laptop for you. Would you take tea? Dani hoped that he would pass his final exam. Will ka example, he will go to the market in the evening. She will go to the market in the evening. We will go to the market in the evening. Ye hai aapka summary. Could jo possibility, permission or request dikhata hai. ठीक है? May jo possibility, permission dikhata hai. Might, slight possibility or past form of may. Can, ability, permission, offer. Should, advice or logical deduction. Will, future tense auxiliary होता है ये, और ये invitation दिखाता है. Will they join us? So ये रहा हमारा पूरा auxiliary verb. We haven't left anything. अब एक चीज़ है, हाँ, used to जो use होता है वो use हमेशा जो है टू के साथ फॉलो होता है. ही ये कोई फ्रीक्वेंट प्रैक्टिस दिखाता है, जैसे वो पहले रहा करता था यहाँ पे, ही यूज़ टू लिव हियर, तो यूज़ हमेशा टू के साथ आता है. एक और चीज़ है डेयर, डेयर जो है दिखाता है क्या तुम्हारी इतनी हिम्मत. ही डेयर नॉट फाइट विद मी, मोस्टली नेगेटिव में आता है और इंट्रोगेटिव में ही आता है. डेयर ही कम टू माई हाउस, हाउ डेयर ही से सच रूड थिंग्स टू मी, तो ये है डेयर का. इतनी ऑक्सिलरी वर्ब्स होती हैं, इफ़ यू हैव एनी डाउट यू मे आस्क, ऑफकोर्स योर नोट्स विल बी गिवन टू यू ऑफ ऑल द ऑक्सिलरी वर्ब्स, यू हैव टू राइट इट, इट्स वेरी हेल्पफुल लाइक फॉर योर लाइफ टाइम इट इज़. अगर आप ये सीख गए यू विल यूज़ एंड ऑल्सो यू विल स्पीक फ्लुएंट इंग्लिश इन योर एवरी डे लाइफ. Thank you for joining the online classes with Shriram Public School. Thank you so much. Have a good day.